एक बंदर जामुन के पेड़ पर रहता था और एक मगरमच्छ उसका दोस्त बन गया। बंदर उसे हर दिन मीठे जामुन खिलाता था। एक दिन मगरमच्छ की पत्नी बंदर का कलेजा खाने की जिद करने लगती है। बेबस मगरमच्छ बंदर के पास आता है और उसे खाना खाने के बहाने अपने साथ ले जाता है और मगरमच्छ बंदर को रास्ते में बताता है कि उसकी पत्नी उसका कलेजा खाना चाहती है। बंदर घबरा जाता है और फिर चालाक बंदर मगरमच्छ से कहता है कि मैं अपना कलेजा तो पेड़ पर ही छोड़ आया, चलो वापस चलते हैं। फिर मूर्ख मगरमच्छ बंदर को वापस ले जाता है। फिर बंदर छलांग लगाकर तुरंत पेड़ पर चढ़ जाता है और बंदर की जान बच जाती है। बंदर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।